क्यों मनोज शर्मा? मनोज शर्मा, शर्म नहीं आ रही है? तुम यहाँ सो रहे हो और उसको भी बिगाड़ रहे हो। तो क्या कर रहे हो? नहीं, ये बैठे थे तुम? मुझे यहाँ 10 मिनट हो गया और तुम्हारा 10 मिनट से वीडियो बन रहा है। शर्म नहीं आ रही है? झूठ बोल रहे हो। कोई आ जाए ये चाकू लेके, तुम्हारी ये राइफल ले जाए, शर्म नहीं आ रही? वो सेट पटका हुआ है वहाँ टेबल पे और झूठ बोल रहे हो। मैं ये फुटेज निकालूंगी, कैमरा लगा हुआ है, ठीक है? क्यों मनोज शर्मा? मनोज शर्मा, शर्म नहीं आ रही है? तुम यहाँ सो रहे हो और उसको भी बिगाड़ रहे हो। तो क्या कर रहे हो? नहीं, ये बैठे थे तुम? मुझे यहाँ 10 मिनट हो गया और तुम्हारा 10 मिनट से वीडियो बन रहा है। शर्म नहीं आ रही है? झूठ बोल रहे हो। कोई आ जाए ये चाकू लेके, तुम्हारी ये राइफल ले जाए, शर्म नहीं आ रही? वो सेट पटका हुआ है वहाँ टेबल पे और झूठ बोल रहे हो। मैं ये फुटेज निकालूंगी, कैमरा लगा हुआ है, ठीक है? मैं देख लूंगी ना।